हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल सक्सेस पॉइंट की ओर से आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन है। फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। जैसे कि आपने पहले कोई एप्लीकेशन देखी होगी या किसी के अपने फ्रेंड के मोबाइल में देखा होगा कि वे अपने नाम की अपनी रिंगटोन बना के रखते हैं या कोई अदर नाम चूज़ कर लेते हैं, उसकी रिंगटोन बना लेते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप भी कैसे अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो दोस्तों, देखते रहिए। फ्रेंड्स, इसे बताने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स हम इस पर मोबाइल, कंप्यूटर, इंटरनेट, टेक्नोलॉजी के टिप्स एंड ट्रिक प्रतिदिन अपलोड करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप भी कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के बाद लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, अब बहुत आसान हो गया है अपने नाम की रिंगटोन बनाना। तो दोस्तों देखिए, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, जो कि मैंने ऑलरेडी की हुई है, ताकि आपका समय बच रहे और मेरा भी। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी, बेज़रूर मुझे यकीन है कि आप लाइक भी ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों, लाइक करना तो ना भूलें, लाइक तो आप पहले ही कर दें। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ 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 सब्सक्राइब भी कर दें। ऐसा ना करें, ताकि मैं आपके लिए जल्दी वीडियो लाता रहूँ। तो दोस्तों देखिए, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। एप्लीकेशन का एक बार आइकन और आप नाम देख लें, माई नेम रिंगटोन। दोस्तों देखिए, जैसे आप इसको प्ले स्टोर पे वहाँ पे सर्च बार में सर्च करोगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारी एप्लीकेशन नज़र आएगी, लेकिन ध्यान रखना है कि आपको यही वाली एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। क्योंकि दोस्तों अब क्या हो गया, फेक एप्लीकेशन बहुत बनने लगी हैं। कि क्या होता है, हम एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं कम एमबी वाली या ज़्यादा एमबी वाली, और उसके अंदर फिर कुछ नहीं निकलता, हमें पछताना हो जाता है। दोस्तों इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिए, और नाम हमारा एप्लीकेशन का और आप आइकन का वो उसको देखिए। तो दोस्तों चलिए, मैं इसको ओपन कर देता हूँ। जैसे मैंने इसको ओपन किया तो आपके सामने कुछ मैंने जैसे इसे ओपन किया, ये देखिए, तो आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन होगी। तो दोस्तों, जिसने ये बनाई है, बहुत अच्छी एप्लीकेशन बनाई है, मैं उसको सलाम करता हूँ, बहुत अच्छी बात है। ये देखिए दोस्तों, उन्होंने और भी अदर एप्लीकेशन बनाई हुई हैं, जो कि आपके सामने 8 एप्लीकेशन और हैं। तो दोस्तों, अगर आप इनको भी यूज़ करना चाहते हैं तो ये भी आपको डाउनलोड करनी होंगी। दोस्तों देखिए, मैं अब स्टार्ट पर क्लिक करता हूँ। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं कुछ आपके सामने इस तरह से एप्लीकेशन ओपन होगी। तो आपको जहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट, इस पर क्लिक करना होगा। चलिए मैं इस पर क्लिक करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, सिंपली आपको यहाँ पे अपना जो भी आप लिखना चाहते हो, जिस नाम की आप रिंगटोन बनाना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। चलो मैं अपने चैनल के नाम की बना के देखता हूँ। SU सक्सेस पॉइंट। देखिए दोस्तों, जैसे मैंने ये बना दिया सक्सेस पॉइंट, मैं इससे पीछे भी कुछ लिखना चाहता हूँ। मैं इसको फिर से एक बार बैक करके दोबारा लिख के दिखाता हूँ आपको। प्लीज़ माय चैनल सक्सेस पॉइंट सब्सक्राइब। ये देखिए फ्रेंड्स, चलो मैं इसका आगे फ्रेंड्स भी लिख देता हूँ। ये देखिए, प्लीज़ माय चैनल सक्सेस पॉइंट सब्सक्राइब फ्रेंड्स। चलिए मैं अब इसको सेव कर देता हूँ। ये देखिए, मैं जैसे सेव पे क्लिक किया, सेव, फाइल का नाम लेना है। मैं यहाँ पे सक्सेस पॉइंट ले लेता हूँ, सेव किया। इंटरनेट बोल रहा है फ्रेंड्स, चलो मैं इंटरनेट अपना ओपन कर लेता हूँ। ओके, सक्सेस पॉइंट, यस। ये डाउनलोडिंग बोल रहा है, लेकिन डाउनलोडिंग कुछ नहीं करता ये। आप घबराना मत कि डाउनलोडिंग होगी, नेट हमारा ज़्यादा लगेगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
सक्सेस हो चुकी है। ये देखिए कितनी जल्दी हुई है। चलो मैं इसके ओके कर देता हूँ। बैक ले लेते हैं। माई रिंगटोन, देखा आपने। चलो मैं इसको फिर से प्ले करता हूँ। देखा फ्रेंड्स, एक मैंने और रिंगटोन पहले बना के रखी थी, मैं उसको भी दिखा देता हूँ आपको। देखा, इसकी मैं आपको और एक मस्त बात बताना चाहता हूँ आपको। दूसरे नंबर पे आप देख रहे हैं लैंग्वेज। जैसे मैंने लैंग्वेज पर क्लिक किया, ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें लैंग्वेज आपको बहुत मिल जाएंगी। मेल भी और फीमेल भी अलग अलग कंट्री से होंगी फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। देखिए यहाँ पे आपको कितनी कंट्री मिलेंगी देखने के लिए। तो फ्रेंड्स मैं तो थक जाऊँगा इस तरह करते करते कि कंट्री आपको बहुत दिखा दूँगा। इसमें टोटल कंट्री हैं, इसलिए मैंने सबसे जो ऊपर की है ऑलरेडी लगी हुई आती, लेकिन फिर भी मैंने ऑलरेडी वही लगा के रखी हुई है, यूएसए इंग्लिश फीमेल। तो मैं बैक ले लेता हूँ। इसमें लैंग्वेज बहुत हैं, आप एक बार उनको चेक किए। इसके बाद जो तीसरे नंबर पर आता है माई रिंगटोन, जो हमने बनाई हैं वे इसके अंदर एडजस्ट होती हैं। अब देखिए जो चौथे नंबर पर है कटर, मैं इसके बारे में बता देता हूँ आपको क्या करेगा ये जो हमारा गैलरी का जो म्यूज़िक होता है उसके अंदर से आप कोई भी सॉन्ग निकाल सकते हैं। तो मैं जैसे आपके सामने कोई म्यूज़िक के अंदर से ले लेता हूँ। ये देखिए इसमें एक सॉन्ग है, इसमें आप क्या करेंगे, ये देखिए मैं जैसे इस पर यहाँ पे लोडिंग, जितना बड़ा गाना होगा फ्रेंड्स उतना थोड़ा टाइम लगेगा। ये मान लीजिएगा आप कुछ 20-30 सेकंड, ज़्यादा नहीं लग पाएंगे आपकी। तो फ्रेंड्स आप इसको जो आप सॉन्ग लेंगे उसको काट भी सकते हैं, उसकी भी रिंगटोन बना सकते हैं, ना कि अपने नाम की। जैसा आप चाहें ऐसे इसमें कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखते रहिए, अभी 1 सेकंड, थोड़ा समय लगेगा। फ्रेंड्स ज़रा वीडियो स्किप ना करें, आप वीडियो को पूरा देखें, थोड़ा समय लगेगा। तो इसमें करना कुछ नहीं है, सिंपल। आपके सामने यहाँ पे सॉन्ग आ जाएगा, आपको जहाँ पे स्टार्ट नीचे देख रहे हैं आप स्टार्ट लिखा हुआ है, एंड आप चाहें तो यहाँ पे मिनट भी लिख सकते हैं। देखिए चलो मैं इसको प्ले कर देता हूँ। तो देखा फ्रेंड्स आपने, इसमें आप कितना भी बड़ा गाना कर सकते हैं। मन नहीं कर रहा कि गाना को स्किप कर दूं, लेकिन क्या करूं, कॉपीराइट आ सकता है अगर मैंने स्किप ना किया तो। फ्रेंड्स जहाँ से आप चाहें वहाँ से इसको रिंगटोन बना सकते हैं। ऐसे थोड़ा इधर ले लेंगे, या जहाँ से भी आप चाहें वहाँ से कर सकते हैं। थोड़ा इसको भी मैं इधर ले लेता हूँ, जितना आप चाहें उतना। और आप नीचे समय आ गया, समय भी अगर आप लिखना चाहें खुद भी लिख सकते हैं, और इसको यहीं से ही आप इसको सेव कर देंगे। जो ऊपर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है रिंगटोन एडिटर, इसकी बराबर में आप देख रहे हैं कि ये डब्बा सा बना हुआ है, कुछ मैसेज टाइप का, जैसे आपका मैसेज का डब्बा होता है, ऐसा हिसाब का डब्बा है। आप इस पर अगर क्लिक करोगे तो ये आपकी रिंगटोन बनकर चालू हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी। चलो मैं इसका थोड़ी छोटी कर देता हूँ ताकि कम समय लगे। ये हमारी करीब 8 सेकंड की हो गई है। ये देखिए फाइल नेम जो भी आप देना चाहते हो। चलो मैंने फिर से अपने नाम का दे दिया। ये हमारे चैनल का नाम हुआ सेव। फाइल इज एग्जिट विद नेम सेम, क्योंकि नाम पहले भी लगा हुआ था, मैं इसलिए दोबारा से लिख देता हूँ। मैं खाली अब सक्सेस लिख देता हूँ और मैं पॉइंट ये वाला लगा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स सेव हो चुका है, बहुत सिंपल। चलो ओके।
पहले। देखा फ्रेंड्स आपने, चलो मैं बैक ले लेता हूँ। तो आप इस तरह से इसको बना सकते हैं रिंगटोन भी, और अपने नाम की भी रिंगटोन बना सकते हैं। और दोस्तों जो इसमें 5वां आपके पास ऑप्शन होगा वो भी देख लीजिएगा एक बार। जो 5वां ऑप्शन है फ्रेंड्स, उसमें लिखा है ऐप्स लॉक, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे मोबाइल की कीपैड वाला आइकन दिया हुआ है। मैं इस पर अगर क्लिक करता हूँ तो देखिए क्या आता है, लोडिंग। ये देखिए ऐप्स लॉक फॉर एंड्रॉयड, इसमें भी इन्होंने एक अपनी एप्लीकेशन दी हुई है। अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहें तो आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स वेरी सिंपल है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी यार, लाइक ज़रूर बनता है आपका।